जय हिंद, नमस्कार साथियों। एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ अभी मजा आएगा ना भिड़ो। आस्थाकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। जी हाँ, आस्थाकाइन डीएक्स सिरप जो कि खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी है। थोड़ा इसके डिटेल में अगर मैं आपको बताऊँ तो यह खांसी, एलर्जी, नाक बंद, गले में जलन आदि जैसे रोगों के लक्षण या आप इस बीमारी से ग्रसित हैं तो आपके लिए बहुत ही यह लाभदायक है। और इसके साल्ट की बात करें तो इसमें फेनिलफेनिरामाइन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फैन, मीलेट, क्लोरफेनिरामाइन, हाइड्रोब्रोमाइड आदि साल्ट इसमें मिले हुए हैं। इस सिरप को आपको 10-10 ml सुबह दोपहर शाम पीना है। और इसके निर्माता कंपनी या मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो यह मैनकाइंड फार्मा। और इसके प्राइस की बात करूं मैं तो यह आपको 95 MRP में 100 ml का सिरप मार्केट में आसानी से उपलब्ध है, जो कि आप कहीं भी मेडिकल से परचेज कर सकते हैं। तो साथियों, अगर चैनल पर नए हों तो अब आपके अपने फार्मेसी इंडिया 222 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।